हेलो यार, तो मैं थोड़ा अपना बयान सब लोग मैं अपना इलाका ट्रेन करना पे फान सारे कोई बंदल शदल आ गए। खुदा पाक रहमत दी बारिश दी हुई था। गर्मी दा बहुत जोर है 3 बजे टाइम। तो जिस टाइम फैशन टाइम की दुकान खोले बहुत यानी कि गर्मी है। तो चेक करे सो यकदम में मौसम चेंज थी गया। तो देख सकते हो बदल फुल भरे खड़े ने। चेक करे सो इधर मौसम चेक करे सो सारे कुल चंगा भला हुन मौसम ठीक थी है। मसीद नाल मसीद तो चेक करे सो कि बदल आए खड़े ने फुल जोर दे बदल आए खड़े। अल्लाह पाक रहमत दी बारिश दे रही थे क्योंकि फुल 3 बजे फुल गर्मी दा टाइम आई। तो चेक करे सो सारे कुल हुन बदल आए खड़े ने मौसम में सारे कुल इत्थों पर तो चेक करे सो थे जमीन अशमीन लो फसल बीजी पे थे। यकदम मौसम चेंज थी गए आधे घंटे दे विच यकदम बदल आ गए। मौसम चेक करे सो